नाज़रीन मोहतरम, आज हमारे साथ जो खातून मौजूद है, इनका ताल्लुक खिवड़ा से है, बेवा है, 3 बच्चे हैं, घर में कोई कमाई का ज़रिए नहीं है। इनको हम एक सिलाई मशीन देने जा रहे हैं, जिसका अतिया दिया है एक बंदे खुदा ने, जिनका ताल्लुक पिंड दादा खान से है और यूएई में मुकीम है। अल्लाह ताला उनका कबूल फरमाए, इस काम को उनके लिए तोशे आखिरत बनाए। मुस्तहिक की इज्जत नफ्स का भरम रखते हुए चेहरा छुपाया जा रहा है और आवाज़ भी तब्दील की जा रही है। भाईजान ने हमें मशीन दी है, इनके बहुत मेहरबानी है। जिन्होंने दी है उनकी भी मेहरबानी है। अल्लाह पाक उनको खुश रखे, उनके कारोबार में बरकत अता फरमाए।